नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी रिजल्ट के संबंध में। क्या पेपर लीक हुआ था, रिजल्ट कब आने वाला है, इसके बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियो की अपडेट की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बात करते हैं, क्या वाकई में पेपर लीक हुआ था? बिल्कुल नहीं, पेपर लीक नहीं हुआ था। केवल लोगों का भ्रम था, अफवाहें थी जो सोशल मीडिया पर फैली हुई थी कि पेपर लीक हो चुका है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है। पेपर लीक नहीं हुआ है और इसका रिजल्ट जल्द ही आने वाला है। रिजल्ट कब तक आएगा ये भी बात कर लेते हैं। तो रिजल्ट अप्रैल महीने के 15 तारीख के आसपास रिजल्ट आ जाएगा। 15 अप्रैल के आसपास रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि जब टाइपिंग टेस्ट होता है तो उसके जो टाइपिंग टेस्ट होता है उसके बीच में और रिजल्ट के बीच में कम से कम 45 दिन का अंतराल होता है। वो 45 दिन की प्रैक्टिस तैयारी दी जाती है। जिनको लगता है कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ में हमारा नंबर आ रहा है, जो हमने अपने YouTube चैनल पर बताई है एक्सपेक्टेड कट ऑफ, उसमें नंबर आ रहा है, तो श्योरिटी वो टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि जल्द ही 15 अप्रैल तक रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। उसके बाद आपको टाइम बहुत कम मिलेगा। इसलिए आपसे कहना है कि बिल्कुल, अगर आपको लग रहा है कि मेरा रिजल्ट अच्छा आने वाला है, वैसे भी रिजल्ट को 10 गुना विद्यार्थियों को पास किया जाएगा, तो आपका नंबर श्योर है। ठीक है, आपका नंबर श्योर है, तो आप तैयारी करते रही है। एलडीसी की जो टाइपिंग टेस्ट है उसकी तैयारी करते रही है, क्योंकि रिजल्ट आपको 15 अप्रैल के आसपास मिल जाएगा, ऐसा अनुमानित आपको बता रहे हैं। बिल्कुल, क्योंकि राजस्थान हाई कोर्ट जल्द ही रिजल्ट घोषित करने वाला है और आपको 15 तारीख तक रिजल्ट अवश्य मिल जाएगा। पेपर लीक नहीं हुआ है, बिल्कुल आप निश्चिंत रहे, पेपर लीक नहीं हुआ है। ऐसा रीट के साथ हुआ है, जैसा आप एलडीसी के साथ में मानकर चले तो बिल्कुल नहीं हुआ है ऐसा। ठीक है, पेपर निष्पक्ष रूप से करवाया गया है और किसी प्रकार से कोई जो अफवाहें हैं उन पर ध्यान नहीं देना है आपको। रिजल्ट आपका 15 तारीख के आसपास मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।